ऐसे घरों में हर व्यक्ति करोड़पति बनता है, जिनके घरों में ये चार चीजें होती हैं। वास्तु शास्त्र के अनुसार अगर आप भी इन चार चीजों को अपने घर में रखते हो तो आप भी जल्द ही करोड़पति बन सकते हैं। जानने से पहले हे माता रानी, जो भी कोई वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करे उसके घर सुख समृद्धि और वैभव की कमी ना होने देना। पहला, आपको थोड़ा सा सोना की कोई धातु या सूखी हल्दी की गांठ और अपने ऊपर से 7 बार वार कर लाल कपड़े में बांधकर घर के किसी धार्मिक स्थान पर रखने पर आपको इसका जबरदस्त आपको फायदा होगा और आपके घर में धन वर्षा होगी। दूसरा, जिस धन की तिजोरी को दक्षिण या दक्षिण पश्चिम की दीवार के सहारे लगाकर रखें और उत्तर दिशा में भी रख सकते हैं। उत्तर दिशा कुबेर